नमस्कार नमस्कार नमस्कार, मेरा नाम है राजीव कुमार बजाज यानी आर के बी और मैं हूँ इस वक्त एडवोकेट प्रदीप नम्बियार जी के साथ। प्रदीप जी नमस्कार। नमस्कार सर, नमस्कार। और प्रदीप जी और मैं, हम दोनों हर रोज की तरह हैं नेशन नाउ पर। नेशन नाउ हमेशा आपके साथ और हमेशा ही आपके साथ रहेगा। आप सब लोगों को जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भवानी, जय शिवाजी, वंदे मातरम, वंदे मातरम, जय सियाराम, हर हर महादेव। और बाकी सब भी यानी अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। और बाय द वे, ग्रीटिंग्स ऑन द सिख न्यू ईयर। नानक शाही कैलेंडर के हिसाब से आज सिखों का न्यू ईयर है, खालसा न्यू ईयर है साहब, नया साल है आज खालसा का। तो वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह, सत श्री अकाल, बोले सुनिहाल, समझ गए। आप सब लोगों को गुड इवनिंग, शलोम, निहाय, दैट्स चाइनीज। प्रदीप जी आप कुछ कहना चाहेंगे? हमारी आंखों जांबो, दैट्स इन स्वाहिली। I tell you what, the Chinese, as you said, yes, lots of viewers from China. Which is amazing. I didn't know the Chinese were so interested in politics. Possibly they look at the film content of Nation Now, I think. Because everybody in China loves Indian films, especially sports films. Hamari jo sports films hoti hain, bahut zabardast hoti hain. And by the way, I saw the All England yesterday. Our boys, Ranki and Shetty, the two boys, Ranki Reddy and Shetty, they've got into the second round. They defeated the four-time champions, who are unseeded this time, of course. They're quite old. From Indonesia. What a match! What a match! You guys should watch it. There is a BWF, the All England is going on right now, and this is amazing stuff. What's happening over there is absolutely amazing. These are the guys who are also the French Open champions, and I hope they go far in the England Open. The England Open is the crown jewel in the BWF, the Badminton World Federation. That is something that everybody aspires to. We've had three All England champions, as far as I know. Prakash Padukone, we've had Gopi Chand, and did P.V. Sindhu win the All England? I think she did. I am not sure, but I'll check and let you know. But this is like Wimbledon. This is like the Wimbledon of badminton. The best of the best compete with each other. And I wish the badminton players would get at least half the attention that the cricketers do. And we have got produced many good badminton players, right from Prakash Padukone. If you see, we have always Pulelia Gopi Chand. Yes, Gopi Chand. And after we've had Sayed Modi. Yes. The Sayed Modi. On the woman, we had Sania Mirza. Saina Nehwal. There you go. Tennis again. Yes, Saina Nehwal and now. And so now, of course, we've got P.V. Sindhu still playing. God, she's been playing for a long time, isn't she? And they're doing a good job. We have produced good badminton champions from here. That's right. Fantastic. And when I read about badminton players doing so well, I feel so, so happy. Because I feel the world is still the same, a little bit, you know. And when I hear about the Samajwadi Party and the Congress Party doing well in Uttar Pradesh or hoping to do well, I again feel very happy because I feel the world hasn't changed that much. The world hasn't passed on and you know left me behind. क्योंकि क्या है? अभी तक क्या हो रहा था? मोदी जी के आने के बाद और योगी जी के आने के बाद बिल्कुल ऐसे हो गया था कि और कोई पार्टी है ही नहीं भाई उत्तर प्रदेश में। जो पुराने इक्वेशन जो हुआ करते थे ना, समाजवादी पार्टी, कांग्रेस पार्टी, बहुजन समाज पार्टी, ऐसे लग रहा था उनका कोई वर्चस्व ही नहीं है, कोई वर्चस्व नहीं है। लेकिन इस बार पहली बार ऐसे लग रहा है, बड़े दिनों के बाद प्रदीप जी, के दिस गोइंग बी अ फाइट, मे नॉट बी अ बिग फाइट, बट देयर विल बी अ फाइट, बट दे आर एटलीस्ट मेकिंग एन बिग अटेम्प्ट टू गिव अ गुड फाइट। एब्सोल्युटली, जिस प्रकार से राहुल गांधी एंड एवरीबॉडी, दे आर रियली पुटिंग अप अ बिग फाइट, एंड जो पॉलिसीज वो डिक्लेयर कर रहे हैं, जो जन कल्याण स्कीम्स वो डिक्लेयर कर रहे हैं, it may sound impossible that they will achieve it, but at least the poor are having a faith that somebody is thinking about us. Abhi jo Mahalakshmi schemes hai, 1 lakh rupiya poor gareeb mahilaon ko dena. Now if on the face of it, aap 1 lakh divide karoge 9000 ke aaspaas mahine, ghar baithe baithe 9000 rupaya har mahine dena. Ye jab it might look very wishful, but if it happens, भाई आई टेल यू हाउ इट कैन हैपन। गरीब का कल्याण, गरीब कल्याण इससे ज्यादा कुछ है ही नहीं। प्रदीप जी मैं आपको बोलता हूँ कैसे हो सकता है, कैसे हो सकता है।
आज की तारीख में आप जो कॉन्ट्रैक्ट्स देते हैं उसमें करप्शन आप खत्म कर दें तो 9000 क्या आप 20000 दे सकते हैं एक महीने का, इतना पैसा बच जाएगा. लेट्स बी वेरी क्लियर टुडे, इफ यू प्लग द लीकेजेस इन द सिस्टम, इंडिया हैज इनफ मनी, वी गॉट इनफ रिसोर्सेज. एज डॉक्टर राम मनोहर लोहिया यूज्ड टू से, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया एक बात कहते थे कि भारत बहुत अमीर देश है जिसमें गरीब लोग रहते हैं. अमीर देश के गरीब लोग, ये है भारत की परिभाषा. अगर किसी ने लोहिया जी को पढ़ा नहीं है ना, मैं आपको बोल रहा हूं पढ़ लीजिए, आपको मालूम पड़ जाएगा कि भारत का भविष्य क्या होना चाहिए, किस प्रकार हम लोगों को आगे जाना चाहिए. राइट, एंड एट द मोमेंट विद अस फ्रॉम द लोहियाइट पार्टी, द ओनली लोहियाइट पार्टी एट द मोमेंट इन द कंट्री, द समाजवादी पार्टी, वी हैव मिस्टर कटियार एट द मोमेंट विद अस. ही जॉइन्स अस फ्रॉम दिल्ली. अखिलेश कटियार साहब नमस्कार. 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 नमस्कार सर, कैसे हैं? कैसे हैं? वेलकम. आप कैसे हैं? अरे हम तो हमेशा ही बहुत बढ़िया रहते हैं सर. वेलकम टू नेशन नाउ, पहली बार आप नेशन नाउ के साथ जुड़ रहे हैं, इसलिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर. पहली बार मुझे दिख रहा है, वेरी फ्रेंकली स्पीकिंग, बड़े सालों के बाद, मतलब 2014 चलिए ठीक है लड़े, 2015 लड़े नहीं लड़े छोड़िए, 2019 देयर वाज नो फाइट, वॉक ओवर हो गया ऑलमोस्ट. पहली बार ऐसे लग रहा है साहब 2024 में कि इस बार टक्कर है जबरदस्त, और समाजवादी पार्टी और कांग्रेस पार्टी का जो गठबंधन हुआ है उससे उत्तर प्रदेश की राजनीति में बहुत प्रभाव पड़ने वाला है, मुझे ऐसा लग रहा है. अब आप मुझे बताइए कि मैं गलत बोल रहा हूं कि ठीक बोल रहा हूं, बोलिए सर. कटियार साहब, नहीं आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं इस मामले में, क्योंकि 10 साल का जो भारतीय जनता पार्टी का शासन है जी, वो इस देश में देखा है, और यहां पे जिन मुद्दों को लेके, जिन वादों को लेके, जिन उम्मीदों को लेके मोदी जी ने सरकार बनाई थी, भारतीय जनता पार्टी ने सरकार बनाई थी, वो सब लगभग सारी की सारी उम्मीदें बिल्कुल चकनाचूर हो गई. तो ये चुनाव भारतीय जनता पार्टी वर्सेस देश का चुनाव है, बीजेपी वर्सेस जनता का चुनाव है. हम जनता के बीच में जाके उनके मुद्दों के बारे में बात करते हैं, देश की स्थिति के बारे में बात करते हैं, और आपने बहुत सही लाइन से शुरुआत की कि लोहिया जी कहते थे कि भारत एक बहुत अमीर देश है जहां पे बहुत गरीब लोग रहते हैं, और उसके आगे लोहिया जी ने कहा कि दुनिया की कोई ऐसी फसल नहीं है जो भारत में ना की जा सके, कोई ऐसा पौधा नहीं है जो भारत में ना उगाया जा सके, दुनिया का सबसे ज्यादा मीठा पानी भारत में, सबसे ज्यादा खनिज संपदा भारत में, सबसे ज्यादा मेहनत करने वाला किसान भारत में, और सबसे ज्यादा बुद्धिमान नौजवान भारत में, इसके बावजूद दुनिया के सामने हम कटोरा लिए खड़े हैं. ये इस देश के संचालन करने वाले, नेतृत्व करने वाले नेताओं की सिद्धांतहीन, नीत विहीन राजनीति का दुष्परिणाम है. कटियार साहब ये बताएं, आपने कहा कि 10 साल जो भारतीय जनता पार्टी के रहे लोकसभा के, जी जी, तो आप कहते हैं 10 साल इफेक्टिवली मिसरूल रहा, जो आपकी अभी जो आपने जो बात कही, किस तरीके से रहा, मतलब क्या वादा खिलाफी कहां कहां हुई ये जरा बताएं. अगर फोकस थोड़ा सा उत्तर प्रदेश में रखें, देश की भी बात कर सकते हैं, आपके ऊपर है, लेकिन वादा खिलाफी कहां कहां करी है बीजेपी ने, वो जरा ब्यौरा दे सर प्लीज. राहुल साहब, राजीव सर, मेरा नाम राहुल गांधी के पिताजी का और मेरा नाम एक है सर, राहुल राजीव साहब, मैं क्षमा चाहता हूँ. नहीं कोई बात हो जाता है, ऐसी गलती हर कोई करता है. जी बोलिए जी. राजीव साहब, जैसे आप किसानों के मुद्दों पे लेके हम बात करें पहले, क्योंकि हमारे पास पर्याप्त समय है और हम विस्तार से बात कर सकते हैं, एक घंटे का टाइम है हमारे पास. जो कंज्यूमर्स अफेयर कमेटी 2012-13 में बनी थी, आपको उस बारे में नॉलेज होगी, जब सरकार में थे जी, और उस कमेटी में क्योंकि सारे मुख्यमंत्रियों के उसमें सदस्य होते हैं और वो अपना लिखते हैं, और कंज्यूमर अफेयर्स कमेटी के चेयरमैन मोदी साहब थे, और मोदी साहब ने किसानों के लिए भारत के प्रधानमंत्री को लिखा था कि जब तक न्यूनतम समर्थन मूल्य का कानून बना के और सारी फसलों के खरीद की एक जिम्मेदारी लेके सरकार किसानों के साथ खड़ी नहीं होगी,
तब तक भारत के किसानों की स्थिति नहीं बदली जा सकती। ये मोदी जी ने कहा, किसी और का नहीं है ना, राजीव जी ये बयान जी। लेकिन पिछले 10 साल से आप शासन में हैं, तो आप अपनी ही कमिटमेंट, अपने रिपोर्ट, अपने फैसलों पे ही खड़े नहीं हो रहे, क्या ये देश नहीं जानता है? राजीव जी, आपने पूरे देश में कहा कि C2+50% पे हम देंगे और देके किसानों के संपन्नता का रास्ता बनाएंगे। पूरे दुनिया में सबसे ज्यादा आत्महत्या किसान भारत में करते हैं, खेती अब बेहद घाटे का सौदा हो गया है, लेकिन इसके बावजूद भी आप मुकर जाते हैं। मतलब इस देश में हम एक बात कहते हैं राजीव साहब, हम अपने दीवारों पे, अपने घरों में, लाइब्रेरी में, बच्चों में आदर्श है, गांधी थे, ये लोहिया जी है, ये भगत सिंह है, ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस है, इनकी फोटो तस्वीरें हम अपने घरों पर लगाते हैं, क्योंकि हमारे बच्चे इनसे प्रेरणा लेते हैं कि इनके बताए हुए रास्तों पे और इनके जीवन के जो संघर्ष है उस पर तुम्हें आगे चलना है। भारत के प्रधानमंत्री ने इस देश के साथ जितना झूठ बोला, राजनीति आज हम लोग खद्दर पहन के राजनीति करते हैं, हमें कई बार लगता है कि राजनीति में इस तरीके के अगर आदर्श स्थापित होंगे तो क्या राजनीति में रहना चाहिए या छोड़ देना चाहिए? नहीं तो इनसे आपको क्या तकलीफ है? यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी ने क्या किया? ये जो आपने आदर्श बताए, जितने आदर्श पुरुष हमारे बताए गए, आप जैसे तो यहाँ पर बीजेपी आ गया ऐसा क्या बताएं जी? अब मोदी जी जो कहते हैं उस पे खुद ही मुकर जाते हैं। आपने कहा एमएसपी टू C2+50% देंगे और सुप्रीम कोर्ट में जब किसानों ने एफेट वो एक दायर किया याचिका, उसपे चट्टोपाध्याय साहब की बेंच थी, उसमें एक जज और थे सीनियर, उसमें आपकी सरकार हलफनामा देने पहुंच जाती है, ये संभव नहीं है। आप कहते हो 2 करोड़ रोजगार देंगे, फिर जो भारत सरकार का जो डेटा आता है पर्सनल ट्रेनिंग एंड उसका, उसमें 22 करोड़ लोगों के आवेदन है, 7 लाख लोगों को आप रोजगार देते हैं। हर बात को अच्छी से अच्छी बात करना और गलत से गलत काम करना ये भारतीय जनता पार्टी की नियत है। ऐसे में जो राजनीति में लोग हैं उनकी साख भी तो टूटती है राजीव साहब। तो कटियार साहब ये बताएं, जो राजस्थान में ये लोग जीत के आए, राजस्थान में जीते ना, भारतीय जनता पार्टी जीती, 2% वोट उनको ज्यादा मिले लेकिन मेजोरिटी उनकी आ गई, वहां पर उन्होंने आदरणीय सम्माननीय, बड़े आदरणीय हमारे प्रधानमंत्री हैं मोदी जी की तस्वीर लगाई, इतनी बड़ी बड़ी हम सब क्या कर, हर जगह पर, जयपुर हो गया, जोधपुर हो गया, जैसलमेर हो गया, उदयपुर हो गया, अजमेर हो गया, हर जगह पर उनकी बड़ी बड़ी, हर हाईवे पे इतनी बड़ी बड़ी, प्रदीप जी आपको याद होगा, बड़ी बड़ी तस्वीरें मोदी जी की, और साथ में ये लिखा था कि 450 रुपये में गैस का सिलेंडर मिलेगा। तो सर गैस का सिलेंडर मिल रहा है 450 में अभी राजस्थान में? मेरे पास जानकारी नहीं है इसलिए पूछ रहा हूँ। नहीं, आप ये सिलेंडर कितने में मिल रहा है उसके साथ एक और बड़ा महत्वपूर्ण मामला था, राजस्थान और छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश के चुनाव साथ हुए राजीव साहब जी, इन्होंने कहा कि हम फसल, धान की फसल का टाइम था जी, और आपने वादा किया कि 1,000 रुपए का बोनस हम धान पे देंगे, किसानों ने धान रोक ली कि सरकार बदल सकती है तो 1,000 रुपए का बोनस भी हमें मिलेगा, और इन्होंने 1 पैसे का बोनस नहीं दिया। ऐसे झूठ बोल के जनता के साथ सिलेंडर कितने का बिक रहा है सर? सिलेंडर अभी मिल रहा है 450 का? क्योंकि मुझे तो लास्ट स्टेटमेंट हमारे पेट्रोलियम मिनिस्टर साहब जो हैं वो लोकसभा में आए थे, तब तक लोकसभा सेशन में थी, उन्होंने कहा ये संभव नहीं है, उन्होंने ऐसा कहा था। अब मुझे मालूम नहीं है कि सरकार की तरफ से सब्सिडी मिली है या नहीं मिली है। लास्ट आई हर्ड जो एलपीजी सिलेंडर जो यहाँ पर जो रेट दिख रहा है मुझे इस वक्त राजस्थान का, वो 1150 का है जी। जी 1150 का है, वो भी बात झूठ थी, वो किसानों के फसल की भी बात झूठ थी, वो उनमें से कोई कमिटमेंट इन्होंने पूरा नहीं किया। बट कटियार साहब, आप जिस आइडियोलॉजी के बात करते हो, आपने जो भी आप गिनाए महापुरुषों के, आज बीजेपी का कहना है कि बाबा साहब अंबेडकर, लोहिया, मंडल, कर्पूरी ठाकुर, ये कांग्रेस एंड दिस एंटायर अलायंस डजंट बिलीव इन एनी ऑफ दिस आइडियोलॉजीज। कांग्रेस बेसिकली, कांग्रेस का कहना है कांग्रेस इज बिलीव, ये कोई आइडियोलॉजी में कांग्रेस बिलीव नहीं करते। ये जो महापुरुष आपने कहा था, बोले कि भारत था लाचार 2014 से पहले, भारत था लाचार, अब 2014 के बाद भारत बना मोदी के परिवार और विकसित भारत एक लहर पूरा देश में।
10 years जो बोलते हैं एक ट्रांसफॉर्मेशन, 10 साल एक परिवर्तन का दौर था वे डेवलपमेंट इज कंसर्न, तो आइडियोलॉजी का मेल नहीं है कटियार साहब जी। एक बात, एक नारा समाजवादी लगाया करते थे, मूर्ति पे माला विचारों पे ताला, भारतीय जनता पार्टी का यही है गड़बड़ झाला। राजीव साहब जी, तो ये मैं आपका नाम क्षमा चाहता हूं, सो पे मैं आपसे नहीं परिचित हूं, तो ये जो भारतीय जनता पार्टी का काम करने का जो सर तरीका है वो ये है कि जैसे जैसे कर्पूरी साहब का है, आपने कर्पूरी साहब को भारत रत्न दे दिया जी, लेकिन कर्पूरी साहब ने कहा कि भारत की हकीकत जाति है, जाति के ऊपर बात करना, जाति जनगणना कराना, जातियों के पास कितने संसाधन है, कितनी उनमें योग्यता है, कितना उनमें विकास है, आप उस बात को नहीं मानोगे तो फिर जो आप कर्पूरी साहब को भारत रत्न दे किस लिए रहे हो? कर्पूरी साहब का जो व्यक्तित्व है वो पूरी धरती पे उन्हें एक अनूठा बनाता है, क्योंकि उनके फैसले थे, उनकी सोच थी, और गांव देहात गरीब किसान मजदूर जो सोचक है, जो सोचित है, जो पीड़ित है, उनके संपन्नता का रास्ता बताया था उनको, उस पे आप चले तब तो इस भारत रत्न देने का फायदा है। आप उनकी नीतियों पे नहीं चलेंगे, आरक्षण की नीति नहीं मानेंगे, आप जाति जनगणना पे नहीं जाएंगे, लेकिन उनको भारत रत्न दे देंगे, तो साहब ये कैसा भारत रत्न है? ये वोट लेने के लिए ये इसको क्या कहें हम? नौटंकी से ज्यादा तो नहीं लगता था। कटियार साहब एक चीज रही, क्योंकि आपने आपने इस बात का जिक्र किया, मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में एक बीजेपी के जो नेता हैं वो मतलब मूत्र करते हुए पाए गए एक आदिवासी के ऊपर, आदिवासी के ऊपर ये वीडियो वायरल हुआ हर जगह पे, उसके बाद जाकर के शिवराज सिंह चौहान साहब ने खुद जाके माफी मांगी वगैरह, लेकिन पूरा आदिवासी वोट जो है तकरीबन 80% वो बीजेपी को पड़ा है। ये क्या मिस्ट्री है साहब, ये मुझे समझ में नहीं आ रहा। मुझे 40-42 साल हो गए हैं, 1982 से आज तक मैं जर्नलिज्म में हूँ, 42 साल हो गए मुझे, पहले दिल्ली में ही था। मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि इतनी बड़ी घटना हो जाए और फिर भी आदिवासी भारतीय जनता पार्टी को ही वोट दें, ये क्या माजरा है सर बताएं? राजीव साहब, पूरी मीडिया और पूरे चुनावी सर्वे आम आदमी छत्तीसगढ़ के बारे में था कि कोई चांस नहीं है कि छत्तीसगढ़ में सरकार चेंज होनी चाहिए, उसका किसी का कोई वो नहीं था। आपने एजुकेशन पे कुछ नहीं किया, आपने हेल्थ पे कुछ नहीं किया, आपने रोजगार नहीं दिए, किसानों की आमदनी नहीं बढ़ी, कॉलेज हॉस्पिटल नहीं बनाए, जनता आपके खिलाफ है, ये बात रोडों पे दिखती है, लेकिन जब वोट की गिनती होती है राजीव साहब तो उसमें बातें दूसरी दिखती है। अब अगर हम कहेंगे कि आप मशीनों के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी बेईमानी करके सरकार बनाती है तो आप हमसे फिर हमारे ऊपर आरोप लगता है क्योंकि आपके साथ जनता नहीं है। हम इस बात के लिए भी कहते हैं, आपके माध्यम से भी बात मैं कहना चाहता हूं और हमारे नेता माननीय अखिलेश यादव जी सभी मंचों से ये आवाज उठाते रहे हैं कि 150 करोड़ आबादी को अगर इस बात का डाउट है कि मशीने में गड़बड़ी होती है, चुनाव में धांधली होती है, तो कम से कम सरकार की ये नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि जनता के इन शंकाओं को दूर करे, क्योंकि भारत चलता है और लोकतंत्र पे ही अगर सवाल खड़े हो जाएंगे तो ये बात कैसे आगे तक जाएगी राज्य। लेकिन कटियार साहब ये बताएं, आज की तारीख में जितने भी सर्वेक्षण अभी तक आए हैं, जितने भी चैनल हैं, भले वो बड़े बड़े चैनल जितने भी, जैसे पृथ्वी, जैसे टाइम्स नाउ हो गया, रिपब्लिक हो गया, और कौन सा है वो, इंडिया टुडे, and of course NDTV, now NDTV of course belongs to somebody else, but the fact is ABB News, everybody right down to the last channel says that the BJP is sweeping Uttar Pradesh mein Bharatiya Janata Party ki 70 se zyada seatein aayengi, Akhilesh ji ko 2 ya 3 seatein milengi, wo bhi agar kismat unki achhi hai, aisa kaha ja raha hai, to aapko sirf 2 seatein milengi sir is baar kya? Rajiv sahab,
उत्तर प्रदेश में बीते 7-8 साल में कुछ भी नया देखने को नहीं मिलेगा। जो ये रोडों की बात करते हो, माननीय अखिलेश जी के द्वारा सेंशन किए गए थे, चाहे बुंदेलखंड एक्सप्रेस हो चाहे पूर्वांचल एक्सप्रेस हो, आपने कोई नई यूनिवर्सिटी नहीं बनाई सरकारी, कोई नया अस्पताल नहीं बनाया, कोई नया, आप कहते हो कि 3 बार आपने ग्लोबल सबमिट करी, इतने इन्वेस्टर आए, 1 रुपया जमीन पे नहीं लगा, लेकिन आपका ब्रांड करने का, ब्रांडिंग करने का चारों तरफ झूठ का जो एक छलावा फैला हुआ है वो आपको चारों तरफ दिखाई देता है। लेकिन उत्तर प्रदेश में गांव में जाए जनता बीजेपी के खिलाफ है। आपने चाहे राम मंदिर की बात की हो, चाहे धारा 370 की बात की हो, चाहे 3 तलाक की बात की हो, ये मुद्दे बीजेपी के अपने एजेंडे के को तो सूट करते हैं, लेकिन जो जनता के लिए जो आपने वादे किए थे, जनता के साथ जो आपने घोषणा पत्र में लेके आए थे, उसमें एक भी वादा, चाहे रोजगार का हो, चाहे महंगाई का हो, चाहे शिक्षा का हो, एक भी वादा बीजेपी ने कटियार साहब, कटियार साहब, इस आज 2 दिन से लगातार अमित शाह जी सफाई दे रहे कि CAA रूल जो नोटिफाई हो गया है, बोले स्टेट्स का कोई, स्टेट्स को कोई रोल नहीं है सिवाय इनको मानना कि सेंटर हैज इंपोज CAA रूल्स। बोले कि हिंदुओं का संख्या जो पाकिस्तान में 23% से 3.7% हो गया, बांग्लादेश में 22% से 10% हो गया आज के तारीख में हिंदुओं का, अफगानिस्तान में 2 लाख थे हिंदू, आज 500 हो गए, तो इनके सुरक्षा, ये माइनॉरिटीज है जो विक्टिमाइज हो रहे हैं, उनको तकलीफ हो रहा है उसके लिए, और स्टेट्स का कोई हक नहीं बनता कि वो हम जो कानून बनाए उसको निग्लेक्ट करे या उसको ना कर दे कि अपने स्टेट्स के जुरिसडिक्शन में, नॉन बीजेपी स्टेट्स का कहना था। तो ये CAA क्या मुद्दा बन गया है अभी इलेक्शन के लिए, और यूपी में बहुत इफेक्ट होगा इसका? इस पे मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूं, आपकी सरकार बीजेपी की सरकार तो 10 साल से है, और 10 साल के शासन में यह फैसला आपको चुनाव से पहले ही लेना पड़ता है। आपके यहां पे 67 लाख बच्चे भारत के कुपोषित हैं। हम अपने देश के लोगों को ना स्वास्थ्य व्यवस्था उपलब्ध करा पा रहे हैं, ना अच्छा भोजन करा पा रहे, ना रोजगार दे पा रहे, ना घर दे पा रहे। ऐसी स्थिति में जो 2 करोड़ लोग जो दूसरे देश में है, हमारे वो हिंदू भी हो सकते हैं, बुद्ध भी हो सकते हैं, और समाज के भी हो सकते हैं, उनको कैसे हम यहां पे लेके आएंगे, कैसे उनको कहां रखेंगे, क्या करेंगे, ये बड़ा सवाल है। आप हर चीज को चुनाव के पहले हिंदू और मुस्लिम करने के लिए जो भी जरूरी कदम उठाए जा सकते हैं जिससे समाज में विवाद हो, उसके अलावा इस फैसले का कोई और, राजीव साहब, मुझे दूसरी वजह तो नहीं लगती। कटियार साहब, मगर आप बोलते हैं डेवलपमेंट, डेवलपमेंट में यूपी योगी आदित्यनाथ सरकार कह रहे पिछले 5 साल में 27 मेडिकल कॉलेजेस यूपी में, 27 मेडिकल कॉलेजेस, 20 सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक्स, सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक्स यूपी में स्थापन किया है, दे हैव डन इट द गवर्नमेंट। आगे जाके कह रहा काशी में आप देखिए काशी में किस प्रकार से डेवलपमेंट हुआ है, पिछले 2 साल में 13 करोड़ विजिटर्स था, 13 करोड़ विजिटर्स, काशी के इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेंडिंग अप बाय 41%, 25,000 करोड़ का बिजनेस हुआ है काशी में। और अभी अयोध्या, अयोध्या के निर्माण के बाद, जो पुनर्निर्माण, राम मंदिर पुनर्निर्माण के बाद बिजनेस वहां बूमिंग है। तो ये सब बूमिंग है, ये आप क्या विपक्ष पार्टी देख नहीं रहे? यू कैन सी इट, कटियार साहब, देयर इज बूमिंग, आंकड़ों के साथ पूरे दे रहे हैं योगी आदित्यनाथ, डबल इंजन सरकार। आप अगर बनारस के बारे में बात कर रहे हैं, विकास की बात कर रहे हैं, तो बनारस का जो काशी विश्वनाथ मंदिर है, उस मंदिर का संचालन की भी जिम्मेदारी अभी ब्रिटेन की कंपनी को मिल गई, अगर आपको नॉलेज हो तो उस बारे में, उसका कैसे रेवेन्यू बढ़ाया जाए, कैसे के हमारे देश के धार्मिक स्थल जिनमें इस देश के करोड़ों लोगों की आस्था और विश्वास है, अब उसके रेवेन्यू मॉडल को और चीजों को कैसे हैंडल किया जाए, कैसे ज्यादा पैसे इकट्ठे हो, इस पे एक लंदन की कंपनी है जो कंपनी अब उसको व्यवस्थित करेगी।
करीब हजारों की संख्या में जो आपने कॉरिडोर बनाया उसमें कितने मंदिर तोड़े, ये जानकारी भी हमें बताने की जरूरत नहीं है। आप पूरे देश में ये बात चर्चा का विषय नहीं है। राम मंदिर की बात हो, पूरे हमारे चारों पीठों के शंकराचार्यों का आपने बयान सुना, उनके विचार सुने, और ये भी कहा गया कि ये मुद्दा जो धार्मिक था, जो धर्म गुरुओं का काम था, इस काम में भी अब राजनेता लग गए। ये सारे मामलों को जनता अच्छे से समझती है। जो मेडिकल कॉलेजों की बात योगी जी कर रहे हैं, इसमें लगभग मेडिकल कॉलेज वो है जो समाजवादी पार्टी की सरकार में जिनके कामकाज शुरू हुए थे, ये सिर्फ खिंचाघाट में पहुंच जाते हैं। ये बताते भी नहीं है कि माननीय अखिलेश यादव जी ने इन मेडिकल कॉलेजों के लिए पैसा दिया था, जमीन एक्वायर की थी, ये अब बनके पूरे हुए। बहुत सारे हॉस्पिटल है जो पूरे बने पड़े थे लखनऊ में, कई उनका भी इन्होंने संचालन भी शुरू नहीं किया है। तो हम तो ये बात जानते हैं कि भारत के जो प्रधानमंत्री है, जो मोदी जी, जो सरदार पटेल जी के नाम पे स्टेडियम बना था, उसका नाम भी अपने नाम पे कर लेते हैं। नाम बदलने में आपका बहुत महारत है, उसमें आप एक्सपर्ट हैं। कटियार साहब, सरकार का कोई विकास नहीं। बीजेपी का कहना, आप ऐसे इश्यूज को जानबूझकर इलेक्शन ईयर में उठा रहे हो। बोले ट्रिपल तलाक सरकार ने बैन किया। मुस्लिम पर्सनल लॉ आप बार बार उठाते हो बिकॉज आप जो बोलते हैं तुष्टिकरण की राजनीति करना चाहते हो। आर्टिकल 370 एब्रोकेशन के बाद जिस प्रकार से कश्मीर में विकसित भारत का एक लहर हो गया, टूरिज्म फुटफॉल्स बढ़ गए वहां पर कॉमर्स, ट्रेड, बिजनेस डेवलपमेंट, हर प्रकार, थिएटर खुल गया श्रीनगर में करीबन 30 साल के बाद, मुहर्रम का प्रोसेशन जो चलता हुआ 30 साल के बाद हुआ। बोले किस प्रकार से विकास किया हमने, मगर ऑपोजिशन विपक्ष का एक ही काम है कि बार बार टोको, ट्रिपल तलाक क्यों कर दिया, मुस्लिम पर्सनल लॉ बहुत अजीज है, इसमें हम इंटरफेयर नहीं करना चाहता, आर्टिकल 370 अब्रोगेशन गलत हो गया, हम रिस्टोर करेंगे। अमित शाह जी का कहना है रिस्टोर नहीं कर पाएंगे आप। चाहे ट्रिपल तलाक का मामला हो, एनआरसी का मामला हो, सीएए का मामला हो, जब इस देश में पश्चिम बंगाल में इलेक्शन होते हैं तो सीएए और एनआरसी पे भारतीय जनता पार्टी की लाइन दूसरी होती है, आप इस बात से वाकिफ है। लेकिन जब पश्चिम बंगाल की तरफ बात पहुंचती है तो आपके वहां पे एजेंडे बदल जाते हैं। ये ना जनहित के लिए है, ना किसी और चीज के लिए है। ये सारे फैसले 10-12 सीटें उस बेल्ट में जो पश्चिम बंगाल से किनारे प्रभावित होती है, उन सीटों पे कैसे भारतीय जनता पार्टी अपने नैया पार लगा सकती है, उन सब उद्देश्यों के लिए इस तरीके के फैसले बीजेपी ले रही है। लेकिन अब इस देश में इस तरीके से गुमराह जनता को कर देने वाले फैसले भी बीजेपी की डूबती नाव को बचा नहीं पाएंगे। कटियार साहब, यहाँ पर अरविंद केजरीवाल जी, पता नहीं आप उस पर कॉमेंट करना चाहेंगे या नहीं चाहेंगे, दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं और आम आदमी पार्टी के जो कन्वीनर हैं अरविंद केजरीवाल जी, उन्होंने आज अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है, आज ही, कि पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, अफगानिस्तान से आप रेफ्यूजी बुला करके क्या यहाँ के लोगों की नौकरियाँ, यहाँ के लोगों के घर, यहाँ के लोगों का खाना क्या उनको देना चाहते हैं? यहाँ के जो लोग हैं, भारत के जो लोग हैं, वो बेचारे, उनके पास उनका भी पूरा नहीं पड़ रहा है, और आप बाहर के जो लोग हैं उनको आप मतलब अपने दरवाजे खोल रहे हैं कि भाई 1947 में बंटवारा हो गया ना, लोगों ने अपनी अपनी चॉइस बना ली, अब यहां पर लाने का क्या मतलब हुआ? कटियार साहब बताएं। इसमें सर, इस बात से मैं पूरी तरह सहमत हूं। एक रिपोर्ट जो है ये एक पब्लिश हुई थी सर, मैं दो लाइनें पढ़ के सुना दूंगा। बोलिए बोलिए, प्लीज प्लीज गो इट। जो इस बारे में कह रहे कि दुनिया की चिंता है, खाद्य एवं कृषि रिपोर्ट है 2018 में, जिसमें भारत में दुनिया के 821 मिलियन कुपोषित लोगों में से 1958 मिलियन लोग भारत में रहते हैं। 24% आबादी है जिसको क्वालिटी का भोजन नहीं मिलता। 67 लाख बच्चे हैं जो जिन्हें भरपेट भोजन नहीं मिलता है, और करीब 2017 का ये आंकड़ा है, करीब 4500 बच्चे ऐसे हैं जो साल में भूख के कारण, कुपोषण के कारण भारत में मरते हैं।
ये भारत सरकार के आंकड़े हैं सर जो मैं बता रहा हूं आपके सामने जी। हम अपने देश में इतनी बुरी स्थिति है, ये सिर्फ टीवी पे चमकते हुए विज्ञापन जमीन की हकीकत नहीं बदल सकते हैं राजीव साहब जी। गांव देहात में कुछ नहीं बदला है, खेती बाड़ी लोग करना नहीं चाहते। अभी हमारे नेता माननीय अखिलेश यादव जी ने विधानसभा में एक सवाल लगवाया था प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल जी से कि जरा सरकार से पूछिए कि धान का उत्पादन मूल्य क्या है और गेहूं का उत्पादन मूल्य क्या है जी। तो जो सरकार के अपने फार्म है जहां पे सरकार के पास बाउंड्री वाल है उनमें जानवर छोटे जानवर की समस्या नहीं है, पानी के ट्यूबवेल है, अच्छे वैज्ञानिक है, बीज अच्छा है, खाद अच्छी है, सब कुछ अच्छा है, इतनी अच्छी व्यवस्था के बाद गेहूं का उत्पादन मूल्य 2600 रुपए है और धान का 2700 रुपए राजीव का 2600 रुपए पर हेक्टेयर, 2600 रुपए पर एकड़, पर क्विंटल दैट इज 100 किलो, 2600 रुपए जी, 2600 रुपए 100 किलो के लिए जी, 100 किलो के लिए। आप जब 2600 रुपए में होता है आप खरीदते हैं 1500-1600, उसमें भी बिचौलिए डाल देते हैं, दलाली करवाते हैं, किसान को 1400-1500 रुपए हाथ में आते हैं। ऐसी स्थिति में गांव की जो हालत है कैसे सुधरेगी सर? गांव जब तक संपन्न नहीं होंगे, शिक्षा पे बजट आप कम करते जा रहे हैं, अस्पतालों में दवाइयां नहीं मिलती, स्कूलों में मास्टरों को काम पे लगा दिया आपने, दुनिया भर के सरकारी स्कूल बदहाल कर दिए आपने जी। कैसे बदलेगा समाज सर जी? तो आपके मुताबिक जो 80 सीटें जो हैं उत्तर प्रदेश की, इस बार समाजवादी पार्टी कांग्रेस पार्टी यानी इंडिया अलायंस को उन 80 में से कितनी मिलने वाली है ये बताएं। 80 में 90% से ऊपर राजीव जी उत्तर प्रदेश की जनता जीतेगी, बीजेपी हारेगी। 90% से ऊपर उत्तर प्रदेश की जनता जीतेगी। 70 से 75 सीटें बीजेपी उत्तर प्रदेश में लूज करेगी राजीव साहब। और ये काशी मथुरा में आपका क्या स्टैंड है? काशी मथुरा में अखिलेश यादव जी का क्या स्टैंड है, पार्टी का क्या स्टैंड है? योगी आदित्यनाथ ने क्लियर कट कर दिया कि हम चाहते हैं कि यू नो आसानी से आ जाए, नहीं आए तो सब कुछ बहुत कुछ हो जाएगा। तो ये कैसे आपका स्टैंड क्या है काशी मथुरा में? मोदी साहब भी आए थे मथुरा में, कहा कि उतना ही भव्य मथुरा को बनाऊंगा, काशी विश्वनाथ कॉरिडोर बन चुका है। तो ये दो मंदिर में बहुत बड़ा डिस्प्यूट चल रहा, कैसे आप दिख रहे हो उसको, देख रहे हो उसको कटिया साहब? इसमें जब आप किसान की बात अपनी करता है कि मुझे MSP नहीं मिलती है तो कहते हैं धारा 370 हटा रहे, वो कहते हैं कि नौकरी नहीं मिल रही कह रहे राम मंदिर बना रहे। जब जनता के मुद्दों से इन जवाब देने में ये असफल होते हैं तब चुनाव के टाइम में इन्हें मथुरा काशी अयोध्या याद आते हैं। ये जनता ने तुम्हें चुना है, अपनी जीवन की जो कठिनाइयां हैं, जो जीवन की समस्याएं हैं, उनको निवारण करके उन्हें पटरी पे लाए। आप राजनीतिक हम लोग हैं, आप राजनीति में जनता के मुद्दों पे बात करें। इस पे सुप्रीम कोर्ट है, उन पे जिनकी समस्याएं जो सुप्रीम कोर्ट में ये मामले चल रहे हैं उस पे जो फैसले आएंगे उस पे देख लिया जाएगा। इस पे हम आप क्यों बात करें सर? चलते चलते आपने बताई दिया कि 90% सीटें आपको मिल रही हैं यानी बीजेपी को नहीं मिल रही। आज दो इलेक्शन कमीशनर अपॉइंट हुए हैं, सुखबीर संधू साहब और ज्ञानेश कुमार साहब। ज्ञानेश कुमार साहब जो थे वो पहले श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के हेड हुआ करते थे जब वो MHA में थे। उसके बाद वो जम्मू एंड कश्मीर डेस्क उन्होंने हेड किया था 2019 में, जबकि आर्टिकल 370 को रिपील किया गया। और उसके बाद वो सेक्रेटरी थे मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन के, यानी कोऑपरेटिव मिनिस्ट्री जो आज की तारीख में अमित शाह जी के अधीन आती है। तो आपको कॉन्फिडेंस आता है ज्ञानेश कुमार जी से एज वन ऑफ द 3 इलेक्शन कमिश्नर सर? राजीव कुमार जी, ज्ञानेश कुमार जी और संधू साहब, पूरे देश में आम जनता में विश्वसनीयता का अभाव है इस बात को, और किसी भी लोकतंत्र में
जब आम जनता को अपने चुनावी प्रक्रिया और उनको संचालन करने वाले लोगों के करेक्टर पे सवाल उठने लगे, तो किसी भी डेमोक्रेटिक सिस्टम पे चलने वाले देश के लिए उससे बड़ा कोई दुख या कोई और बुरी बात नहीं हो सकती। राजीव साहब, ये बहुत बड़े दुख की बात है, अफसोस की बात है कि जनता, हम जब गांव में जाते हैं वो एक बात कहते हैं राजीव जी, जब हम गांव में घूम रहे हो कि भैया हम वोट तो डाल देंगे लेकिन देख लेना आप वो मशीन में कोई लफड़ा ना हो। I think that just about says it all. That just about says it all. जी. इसका जवाब जो है हमें भी देते नहीं बनता है। चलिए कि हम वोट पूरे गांव को डालते हैं, वोट नहीं निकलते, कहां चले जाते हैं लोग। जी अखिलेश जी, लेकिन अखिलेश कटियार जी, आप जो जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। आप कुछ बोल रहे थे, अपनी बात खत्म करें सर प्लीज। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ राजीव साहब कि हम सब लोग सार्वजनिक जीवन में है क्योंकि जनता के हम सवाल और उनसे जुड़े हुए मुद्दों को खड़ा करते हैं। जीत और हार जनता के हाथ में है, हम जनता के सेवक, जो जिम्मेदारी जनता हमें देती है हम उसे निर्वाह करते हैं। जी। लेकिन हमारे देश में 150 करोड़ के लोगों का ये मुल्क, अगर ये चुनावी प्रक्रिया पे सवाल इतने मजबूती से कर रहे हैं, आम जनमानस में हो गया है, तो इस पे बदलाव आना चाहिए, ऐसा इस देश की जनता की मांग। बहुत बहुत धन्यवाद। राइट, थैंक यू वेरी मच सर, ग्रेट प्लेजर मीटिंग यू, ग्रेट प्लेजर टॉकिंग टू यू। नमस्कार सर। थैंक यू। नमस्कार। Well, all the spokespersons of the Samajwadi Party that we have encountered so far are very, very confident that the Samajwadi Party Congress alliance in Uttar Pradesh is really going to do very, very well. Of course, nobody seems to want to talk about Mayawati ji, because her candidates will possibly ensure that a huge chunk of votes does not go to either of these parties, and that's advantage BJP. But right now, the Congress is very confident. And look at the manner in which Mr. Rahul Gandhi has worked. Rahul Gandhi ji ki jo nyay yatra hai wo is waqt Maharashtra mein hai, aur jis prakar Maharashtra mein aaj ki tarikh mein crowds unko welcome kar rahe hain, Pradeep ji, matlab the Congress and its allies knows that if they can dent BJP's fortunes in Uttar Pradesh, they have dented BJP nationally, because Pradeep, what happens in Uttar Pradesh has a cascading effect महाराष्ट्र की 20 सीटें कम होना, ये कैलकुलेशन है।